बुरहानपुर में कुर्ला लखनऊ सुपरफास्ट ट्रेन को आपात स्थिति में रोकना पड़ा। इसकी वजह बनी एक महिला जिसका ट्रेन में ही प्रसव हो गया। ट्रेन में सफर कर रही महिला यात्रियों की मदद से उसने एक स्वस्थ बच्चे को जन्म दिया। बुरहानपुर रेलवे स्टेशन पर कुर्ला लखनऊ सुपरफास्ट ट्रेन से जिस महिला को स्ट्रेचर पर बाहर लाया गया है, उसने चलती ट्रेन में ही एक बच्चे को जन्म दिया है। शबनम नाम की इस महिला का प्रसव ट्रेन के भुसावल जंक्शन से चलने के कुछ देर बाद ही हो गया। इस घटना की सूचना तुरंत 108 एम्बुलेंस सेवा को दी गई। सूचना मिलते ही 108 सेवा की एम्बुलेंस बुरहानपुर रेलवे स्टेशन पर पहुंच गई, जहां से प्रसूता को एम्बुलेंस से ले जाकर जिला अस्पताल में भर्ती करा दिया गया। 108 एम्बुलेंस सेवा के कर्मचारियों के मुताबिक जच्चा और बच्चा दोनों ही सुरक्षित और स्वस्थ हैं। हम लोग सीन पे पहुंचे, वहाँ पे देखा, पेशेंट को चेक किया और उसके साथ जो बेबी था उसको भी चेक किया। बेबी की तबीयत भी ठीक थी। बाकी वहाँ पे पब्लिक ने भी उनकी सहायता की और बेबी भी बहुत बढ़िया हुआ। कहना चाहिए उसके पल्स बीपी सब नॉर्मल थे। बाकी और माँ की भी तबीयत ठीक है, बस थोड़ा एब्डोमेन पेन हो रहा है, बाकी ठीक हो जाएगा इलाज के दौरान। ऐसा नहीं है कि गर्भवती महिला शबनम को अपनी स्थिति का अंदाजा नहीं था। उसे पता था कि उसके साथ कभी भी कुछ भी हो सकता है, लेकिन वो अपने 2 बच्चों को साथ लेकर मुंबई से केवल इसीलिए चली थी क्योंकि उसे अंदेशा था कि पिछले दिनों मुंबई से उन्नाव आया उसका पति दूसरी शादी कर सकता है। ये औरत वहाँ से कुल्ला ट्रेन में चली हुई है जी। इससे पूछा गया आप कहाँ जा रहे हैं? हाँ। तो ये औरत ने क्या बयान दी है कि भाई मुझे इमरजेंसी जाना है गाँव। हाँ। मेरा आदमी दूसरी शादी कर रहा है। हाँ। तो मैं बोला आप इस हालत में क्यों जा रहे हो? हाँ। तो इसने कहा कि भैया मुझे पहुंचे जरूरी है। हाँ। तो मेरा आदमी 2 दिन में शादी कर लेगा। शबनम के साथ सफर कर रहे उसके 2 बच्चों की माने तो उनके माता पिता के बीच पैसे को लेकर अक्सर विवाद होता रहता था। शायद इसी विवाद के चलते शबनम का पति और इन दोनों बच्चों का पिता मुंबई से अपने पैतृक गांव लौट गया था। ये तो शुक्र है कि चलती ट्रेन में प्रसव होने के बावजूद शबनम और उसका नवजात बच्चा स्वस्थ और जीवित हैं। इसके लिए शबनम के सहयात्रियों, रेल प्रशासन और 108 एम्बुलेंस सेवा की सराहना की जानी चाहिए। समय के लिए बुरहानपुर से रिजवान अंसारी।